जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। एक नई वीडियो के साथ, एक नए कंटेंट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ जी। यार एक दोस्त है मेरा, मुसलसल मुझे मैसेज कर रहा है व्हाट्सएप पे भी। उसने काफ़ी दफ़ा मुझसे कांटेक्ट करने की कोशिश की है और भाई बोल रहे थे कि यार एक दफ़ा दोबारा जो है रैकिंग के ऊपर आप तफसीलन वीडियो बनाकर मुझे बताएं कि डेली बेसिस पे रैकिंग करनी चाहिए, वीकली बेसिस पे रैकिंग करनी चाहिए, रैकिंग के क्या क्या फ़ायदे हैं, कौन कौन सी ऐसी डिजीज़ेज़ हैं और उन डिजीज़ेज़ के बारे में थोड़ी सी मालूमात दें कि वो किस तरीके से रैकिंग के थ्रू हम कम कर सकते हैं, लीटर मैनेजमेंट के थ्रू हम जो है वो कम कर सकते हैं। और लीटर से फैलने वाली कौन कौन सी बीमारियां हैं, कौन कौन से प्रोटोजोआ हैं, कौन कौन सी बैक्टीरियल डिजीज़ेज़ हैं जिसकी वजह से जो है हमारा बर्ड जो है वो डिस्टर्ब हो सकता है। भाई को जो है काफ़ी ज़्यादा कॉक्सीडियोसिस के केसेस होते हैं। तो वो ये कह रहा था कि ऑरेंज कलर की या माल्टे कलर की जो है वो ड्रॉपिंग्स आ रही हैं बर्ड की। तो मैंने उन्होंने मेरी वीडियो देखी, तो वीडियो के बाद जो है उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया। तो उन्होंने बोला कि एक दफ़ा दोबारा जो है ना आप हमें बता दें कि फ़ीड के अंदर क्या चीज़ डालनी चाहिए या फ़ीड में कौन सी कमी होती है। तो ये कॉक्सी जैसी बीमारियां या इकोलाई मैकोप्लाज्मा वगैरह आ जाते हैं। तो ये कंप्लीट उन्होंने कहा है कि वीडियो बनाकर हमें एक्सप्लेन करें। तो आइए दोस्तों, आपको फार्म का विज़िट भी कराता हूँ, अपने चिक्स की सूरत हाल भी दिखाता हूँ और आप लोगों को बताता हूँ कि रैकिंग कैसे करनी चाहिए, किस तरीके से करनी चाहिए। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि रैकिंग के क्या क्या फ़ायदे हैं। रैकिंग एक ऐसा प्रोसेस या एक ऐसा मरहला है जिसके अंदर हम बरादे को मिक्स करते हैं। इसका मतलब ये होता है कि जब आपका बरादा जो है वो फर्स्ट लेयर ख़राब होने लगती है तो नीचे जो है बरादा खुश्क होता है और ऊपर जो है बर्ड के पीसेस, फुजला, पानी या किसी भी वजह से बरादा ख़राब हो सकता है। तो नीचे वाली तह को ऊपर वाली तह के साथ मिक्स किया जाता है और ये जो बड़े हमारे वेंटिलेशन के लिए फ़ैन लगे हुए होते हैं तो इसकी मदद से जो है ये एक मिनट बरादा रुकिए। मिक्स होने के बाद जो है वो खुश्क होता रहता है। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं रैकिंग। रैकिंग का मकसद जो है वो शेड के अंदर, फार्म के अंदर गैसेस का ना बनने देना, बहुत सारी बीमारियों के ख़िलाफ़ अच्छा इक़्तिदाम है। फॉर एग्ज़ाम्पल अमोनिया गैस जो शेड के अंदर बनती है उससे ये तहफ़्फ़ुज़ देता है। इसके अलावा माइकोप्लाज्मा, इकोलाई जैसी बीमारियों से ये महफूज रखता है। जब हम रैकिंग करते हैं अच्छे तरीके से बर्ड आपका जो है यार वो कंफर्टेबल रहता है। कंफर्टेबल इस सूरत में रहता है लेकिन जब बरादा ख़राब होता है तो तब गैसेस बनती हैं, स्पेशली अमोनिया गैस। तो अमोनिया गैस जब भी आप लोग आते हैं, सर्दियों का मौसम आ रहा है, हार्श वेदर आ रहा है, तो इसके अंदर जो है गैसेस बनना ये मामूली बात होती है शेड के अंदर, क्योंकि हम मिनिमम वेंटिलेशन की तरफ चले जाते हैं, फ़ैन इतना ज़्यादा चलते नहीं हैं, रात का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है और दिन में जो है वो धूप वगैरह अगर निकलती है तो टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है और जिसकी वजह से गैसेस बनती हैं। अगर फ़ैन ज़्यादा चलाएंगे तो बर्ड हमारा जो है वो डिस्टर्ब होता है। डिस्टर्ब इस कंडीशन में होता है कि उसको जो है वो रेस्पिरेटरी इश्यूज़ हो सकते हैं। एक तो अमोनिया गैस जो है ये बनने नहीं देता रैकिंग से जितने भी अमोनिया वगैरह बनी हुई होती है तो उससे जो है वो सारे नीचे वाले लीटर के साथ मिलके वो मिक्स हो जाती है। उसके साथ मेन जो इशू आता है बर्ड में, ये सीज़न आ रहा है, ऐसा समझ लें कि जो हमारी डिज़ीज़ है कॉक्सीडियोसिस, आप लोगों ने हमेशा देखा होगा कि जैसे जैसे सर्दियाँ आती जाती हैं तो सर्दियों में जो है कॉक्सी के केसेस जो है आपके फार्म पे ज़्यादा आते हैं। अब कॉक्सी किस तरीके से फैलती है? कॉक्सी के लिए जो है कोई भी बैक्टीरिया या वायरस ज़िम्मेवार नहीं होता। इसके लिए जो है एक प्रोटोजोआ है जिसको हम इमेरिया टिनेला के नाम से जानते हैं। ये इमेरिया जो है ये एक स्पीशीज़ है और इसकी काफ़ी सारी इक़साम है जो पोल्ट्री के अंदर जो है कॉक्सीडियोसिस काज करती हैं। तो ये क्या करती है, जैसे ही इसको इन्वायरमेंट इस तरीके का मिलता है, बरादा जो है वो गीला मिलता है, तो ये अपना काम कर देती हैं, एग्स वगैरह देना स्टार्ट कर देती हैं और जैसे जैसे एग्स की तादाद बढ़ती जाती है तो उसी तरीके से ये कॉक्सी जैसी बीमारी जो है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाती है।
उसके बाद जो है जैसे ही कॉप्सी का अटैक आता है, साथ में जो है बर्ड इंट्राइटिस शो करता है, क्योंकि ये अंतड़ियों की बीमारी है, और साथ में ही जो है माइकोप्लाज्मा और इकोलाई के चांसेस बढ़ जाते हैं। इकोलाई के चांसेस ज़्यादा बढ़ते हैं क्योंकि इकोलाई जो है आप लोग जानते हैं कि ये अपॉर्चुनिस्टिक बैक्टीरिया है, ये हर वक्त मौके की तलाश में होता है। जैसे ही आपका बर्ड जो है डिप्रेस होता है, इम्यूनिटी लो करता है, तो इसने अटैक करना ही करना होता है। तो इसलिए कोशिश यही करनी चाहिए अपने बर्ड को जो है अमोनिया फ्री बनाया जाए, और लिटर को हमेशा हमेशा ठीक तरीके से जो है वो उसकी तैयारी की जाए, ताकि आपका बर्ड जो है वो कंफर्टेबल रहे। तो ये चंद एहतियाती तदाबीर मैंने आपको बताई हैं कि किस तरीके से आपने अपने लीटर को जो है वो ठीक करना है, और जैसे ही आप अपने लीटर को ठीक करेंगे आपका बर्ड अच्छा परफॉर्म करेगा, और साथ में ही बर्ड का फीड इनटेक बढ़ेगा, और फीड इनटेक बढ़ता है तो डेफिनेटली आपका वेट गेन बढ़ता है और एफसीआर इम्प्रूव होती है। आप लोग जानते हैं कि गीली जगह पर कोई भी परिंदा है या कोई भी जानवर है तो वो अच्छे तरीके से फीडिंग नहीं कर सकता, तो ये आपके लिए हेल्पफुल है।